In today's lecture, we will talk on different forms of soil water and different concepts of water availability propounded by different scientists. Okay, so soil water, as we have already covered in so many lectures, that soil is a three basic system. What are they? Soil solid, soil water, and soil air. So soil water is very important, very essential for different soil activity, different nutrient dynamics, soil health, to sustain the crop growth and productivity. Soil water is helpful for photosynthesis, okay, different plant activity. Soil water is helpful for mineral translocation, right? So soil water jo hai, soil mein jo water hai, soil water is classified based on ek to physical classification ek hai aur ek biological classification hai. Soil water ka jo classification hai, ek based on physical classification, another is biological classification. Okay, so physical classification, based on physical classification, soil water is classified as, what are they? One is gravitational water. Gravitational water, okay? One is gravitational water, another is capillary water. Capillary water, another is hygroscopic water. Okay, one is gravitational. Based on physical classification, soil water is classified as gravitational water, capillary water, hygroscopic water. So what is gravitational water? Okay, so what is gravitational water? In previous lecture mein bhi bataya tha, soil mein do type ka pore hota hai, ek micro pore hota hai aur ek macro pore hota hai. Whenever we irrigate the field or whenever rainfall happens, what happens? Both micro and macro pores jo hai, they are filled with water. That is known as soil saturation. Okay, after few days, what happens? After 1 to 3 days, what happens? All the water from macro pore, they percolate downward due to gravity. Gravitational force mein wo jo water hai jo ki macro pore mein rehte hai, वो डाउनवर्ड मूवमेंट होके ग्राउंड वाटर में मिल जाते हैं, राइट? इसको बोलते हैं ग्रेविटेशनल वाटर. ओके, तो ग्रेविटेशनल वाटर का जो पोटेंशियल है वो 0 to -0.33 bar रहता है. 0 to -0.33 bar रहता है ग्रेविटेशनल वाटर का जो वाटर पोटेंशियल है. एंड दिस वाटर इज नॉट हेल्पफुल फॉर प्लांट, और दिस इज नॉट available to plant because this gravitational water, it percolates downward. Okay, it percolates downward and it is not available for plant. Okay, then comes capillary water. Okay, so what is capillary water? Those water that is present in soil micropore, that is known as capillary water. And that capillary water, the range is -0.33 bar to -31 bar. Okay, capillary water का जो potential रहता है वो -0.33 bar to -31 bar तक रहता है. And this water is helpful for plant growth, and plant can uptake this water. This is available for plant. Okay, capillary water is available for plant. Okay, but whole of capillary water is not available. Okay, capillary water mein jaise -0.33 bar to -31 bar tak rehta hai, lekin isme jo available hai capillary water, again available water from -0.33 bar to -15 bar जो वाटर का पोटेंशियल इसी रेंज में जो रहता है वो प्लांट के लिए अवेलेबल है. ओके, दिस इज अवेलेबल. एंड द वाटर इन कैपिलरी रेंज व्हिच इज इन बिटवीन -15 bar to -31 bar, दैट इज नॉट अवेलेबल फॉर प्लांट ऑप्टेक. ओके,
capillary water is helpful for plant growth, and this water only can obtained by plant. And among capillary water, only that portion of water that is present in between minus 0.33 bar to minus 15 bar, that is available for plant uptake. And after that, from minus 15 bar to minus 31 bar, that water is not available for plant growth, okay, plant uptake. So gravitational water jo hai, saturation to fill capacity, okay, saturation to fill capacity. जो हम डिस्कस किए थे डिफरेंट मॉइस्चर कॉन्स्टेंट्स, ओके, सो डिफरेंट मॉइस्चर कॉन्स्टेंट जो डिस्कस किए थे, वहां पे सैचुरेशन लेवल से जो फिल कैपेसिटी के अंदर जो रेंज रहता है वाटर का, वो रहता है ग्रेविटेशन वाटर, एंड दैट इज नॉट अवेलेबल फॉर प्लांट ग्रोथ. एंड कैपिलरी जो रहता है वो फिल कैपेसिटी से हाइग्रोस्कोपिक कोएफिशिएंट, हाइग्रोस्कोपिक कोएफिशिएंट कितना में थे, माइनस 31 बार में. तो फिल कैपेसिटी से हाइड्रोस्कोपिक कोएफिशिएंट के अंदर जो रहता है वाटर, उसको बोलते हैं कैपिलरी वाटर. एंड फ्रॉम दिस रेंज फिल कैपेसिटी टू परमानेंट विल्टिंग पॉइंट के अंदर जो रहता है, फिल कैपेसिटी टू परमानेंट विल्टिंग पॉइंट, इसके बीच में जो वाटर रहता है दैट इज अवेलेबल फॉर प्लांट ग्रोथ, प्लांट अपटेक, एंड दैट इज फ्रॉम 0.33 माइनस 0.33 बार टू माइनस 15 बार. And rest of the capillary water that is from permanent wilting point to hygroscopic coefficient that is not available for crop uptake, plant uptake, right? Then another is hygroscopic water. One is gravitational water, then capillary water, another is hygroscopic water. So hygroscopic water, so hygroscopic coefficient ke baad jo water rehta hai, That is, अगर ये सॉइल पार्टिकल है वो एक थीन लेयर में रहता है, जो कि नियरली जो वाटर मूवमेंट होता है वहां पे वेपर मूवमेंट होता है, एंड दैट इज वेरी क्लोजली बाइंड टू द सॉइल पार्टिकल, एंड दैट इज नॉट अवेलेबल फॉर प्लांट ऑप्टेक और एनी काइंड ऑफ मूवमेंट, राइट. सो हाइग्रोस्कोपिक वाटर जो है, दिस इज नॉट अवेलेबल फॉर प्लांट ऑप्टेक, राइट, हाइग्रोस्कोपिक वाटर. एंड द रेंज इज फ्रॉम माइनस 31 बार टू whatever you may think, 1000 bar maybe, okay. So that is hygroscopic water. This is the classification based on physical, okay, how physically water, how it behaves, right, that is physical classification, right, gravitational water, capillary water, and hygroscopic water. Then let's see biological classification. What is biological classification? Water ka jo bhi availability ke hisab se biological classification hai, yani ek to hai available water, another is unavailable water. Okay, so available water कौन सी water है? Capillary water का जो एक part है, जो कि field capacity to permanent wilting point तक रहता है, वो है available water. That is field capacity to permanent wilting point. That is known as available water. That is from minus 0.33 bar to minus 15 bar, right? अनअवेलेबल वाटर कौन सी है? एक तो ग्रेविटेशनल वाटर है. अनअवेलेबल वाटर में कौन सी आ जाएगा? एक तो ग्रेविटेशनल वाटर, ओके, अनदर इज हाइग्रोस्कोपिक वाटर. ग्रेविटेशनल वाटर जो है 0 टू माइनस 0.33 बार, 0 टू माइनस 0.33 बार जो है वो है ग्रेविटेशनल वाटर, एंड दैट इज अनअवेलेबल फॉर प्लांट ऑप्टिक. कैपिलरी वाटर का भी कुछ पोर्सन जो कि माइनस 15 बार टू कैपिलरी वाटर का माइनस 15 बार टू माइनस 31 बार तक जो पोर्शन है वो भी अनअवेलेबल. देन हाइग्रोस्कोपिक वाटर माइनस 31 बार एंड बियॉन्ड, दैट इज ऑल्सो अनअवेलेबल. सो अकॉर्डिंग टू बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, सॉइल वाटर इज क्लासिफाइड इनटू अवेलेबल वाटर एंड अनअवेलेबल वाटर. सो दिस इज ऑल अबाउट सॉइल वाटर का क्लासिफिकेशन, ओके. सॉइल वाटर बेस्ड ऑन फिजिकल क्लासिफिकेशन, दैट इज क्लासिफाइड इनटू ग्रेविटेशनल वाटर, कैपिलरी वाटर, एंड हाइग्रोस्कोपिक वाटर. बेस्ड ऑन बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, दैट इज plant available water and unavailable water. So we have studied different types of soil water, types of soil water, and here we classified water on the basis of physical classification and biological classification. Physical में हो गया gravitational water, capillary water and hygroscopic water. Biological में available water and unavailable water. So let's discuss about concepts of
water availability. Okay, there are different concepts of water availability by different scientists. So तीन कॉन्सेप्ट जनरली जो है टेक्स्ट बुक में हमको आता है और एग्जाम में भी तीन कॉन्सेप्ट बेसिकली पूछा जाता है. तीन कॉन्सेप्ट क्या क्या है? एक तो वेमियर एंड हेनरिकसन, वेमियर एंड हेनरिकसन कॉन्सेप्ट. इन्होंने क्या बोला था कि वाटर जो है फील्ड कैपेसिटी टू परमानेंट विल्टिंग पॉइंट में जो भी वाटर रहता है वो इक्वली अवेलेबल है फॉर प्लांट ऑप्टेक. ओके, प्लांट के लिए जो फील्ड कैपेसिटी टू परमानेंट विल्टिंग पॉइंट में जो वाटर है दैट इज इक्वली अवेलेबल, इक्वली अवेलेबल. ओके, दैट वाज प्रोपाउंडेड बाय वेमियर एंड हेनरिकसन. देन रिचर्ड एंड वर्डले, रिचर्ड एंड वर्डले, इन्होंने क्या प्रपोज किया था कि फील्ड कैपेसिटी टू परमानेंट विल्टिंग पॉइंट तक हम अगर जाएंगे तो वाटर अवेलेबिलिटी फॉर प्लांट ग्रोथ दैट विल डिक्रीज कॉन्स्टेंटली. ओके, यानी फील्ड कैपेसिटी में सबसे ज्यादा वाटर अवेलेबल होगा एंड दैट विल डिक्रीज कॉन्स्टेंटली टुवर्ड्स परमानेंट विल्टिंग पॉइंट. दैट वॉज प्रपोज बाय डिक्रीज फ्रॉम फील्ड कैपेसिटी टू परमानेंट विल्टिंग पॉइंट. दैट वॉज प्रपोज बाय रिचर्ड एंड वर्डले. ओके, एंड द मॉडर्न कॉन्सेप्ट सेज, मॉडर्न कॉन्सेप्ट सेज कि वाटर अवेलेबिलिटी डज नॉट डिफर फ्रॉम, वाटर अवेलेबिलिटी डज नॉट डिफर फ्रॉम फील्ड कैपेसिटी टू ए क्रिटिकल पॉइंट, क्रिटिकल पॉइंट, एंड फ्रॉम दैट क्रिटिकल पॉइंट द अवेलेबिलिटी डिक्रीजेस टुवर्ड्स परमानेंट विल्टिंग पॉइंट. ओके, ये एक मिडिल पॉइंट निकाल दिए मॉडर्न कॉन्सेप्ट में कि फील्ड कैपेसिटी टू ए क्रिटिकल पॉइंट तक जो है वाटर अवेलेबिलिटी इक्वल रहता है. उसी रेंज में फील्ड कैपेसिटी में जितना वाटर अवेलेबिलिटी रहेगा क्रिटिकल पॉइंट में उतना, क्रॉप को कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा क्रॉप के ऊपर, राइट. उसके बाद क्रिटिकल पॉइंट से परमानेंट विल्टिंग पॉइंट तक वो डिक्रीज करेगा. तो ये है मॉडर्न कॉन्सेप्ट, राइट. तो वेमियर एंड हेनरिकसन ने क्या बोले थे कि फील्ड कैपेसिटी टू परमानेंट विल्टिंग पॉइंट में जो भी वाटर है वो इक्वली अवेलेबल रहेगा एंड फील्ड कैपेसिटी से परमानेंट विल्टिंग पॉइंट तक हम अगर जाएंगे वाटर कम होता जाएगा तब भी प्लांट का ग्रोथ या प्रोडक्शन में कुछ भी इफेक्ट नहीं आएगा. रिचर्ड्स एंड वर्डले ने बोले थे कि फील्ड कैपेसिटी में सबसे ज्यादा वाटर अवेलेबिलिटी रहेगा और परमानेंट विल्टिंग पॉइंट में सबसे कम वाटर अवेलेबिलिटी रहेगा और ये इट विल डिक्लाइन कॉन्स्टेंटली, राइट. देन अकॉर्डिंग टू मॉडर्न कॉन्सेप्ट फील्ड कैपेसिटी टू एक क्रिटिकल पॉइंट जो है वहां तक वाटर इक्वली अवेलेबल रहेगा एंड क्रिटिकल पॉइंट से जो परमानेंट विल्टिंग पॉइंट है वहां तक डिक्रीज होगा, राइट. तो ये था द कॉन्सेप्ट ऑफ वाटर अवेलेबिलिटी बाई डिफरेंट साइंटिस्ट एंड डिफरेंट थॉट्स. सो स्टूडेंट्स, इफ यू आर न्यू टू दिस चैनल, यू जस्ट सब्सक्राइब टू दिस चैनल फॉर मोर लेक्चर्स लाइक दिस, मोर कॉन्सेप्चुअल लेक्चर्स एंड मॉक टेस्ट. फॉर डिफरेंट कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स वी आर अपलोडिंग मॉक टेस्ट एंड डिफरेंट कॉन्सेप्चुअल लेक्चर्स ऑन आवर यूट्यूब चैनल. एंड इफ यू लाइक आवर एफर्ट देन जस्ट गिव इट अ थम्स अप एंड शेयर इट विथ योर फ्रेंड्स एंड योर कलीग्स सो दैट दे विल ऑल्सो गेट बेनिफिटेड, राइट. So see you in the next lecture. Till then, bye-bye. Have a great day.